Now see students, myself Rakesh Yadav, Sandipani Higher Secondary School, Rajoda. In this school, I am your maths faculty and we are discussing chapter 5th, continuity and differentiability related to class 12, and it is NCERT exercise 5.7. up to question 6th we have done, and here we have to find the second order derivatives of the given functions. Function is e raised to the power 6x, and in multiplication cos 3x is there. So let, in solution first of all we have to assume, let y is equal to e raised to the power 6x into cos 3x. These are two functions of course. So on differentiating with respect to x, it is our first function and this one is second. So we may apply product formula here. So by formula, d by dx of f1x into f2x, that will be equal to first function into differentiation of second plus second into differentiation of first. This we have to apply. This is the applied formula. So dy by dx is equal to first function into differentiation of second, that is cos 3x, plus second function into differentiation of first, means d by dx of e raised to the power 6x. Now dy by dx is equal to differentiation of cos 3x is minus sin 3x, so it will be minus e raised to the power 6x sin 3x. And then d by dx of 3x will also be there because it is not x, yahan par 3x hai, to isliye 3x ka bhi differentiation humko karna padega. Cos 3x ka to humne minus sin 3x likh diya tha, lekin 3x ka differentiation, kyunki ye bhi ek function hai, so that's why we have to differentiate this also. Plus e raised to the power 6x ka e raised to the power 6x, cos raised to the power, sorry, cos 3x, and then d by dx of 6x will also be there. क्योंकि अगर ये e raised to the power x होता केवल, तो e raised to the power x उसका differentiation लिख सकते थे, लेकिन here it is e raised to the power 6x, that's why we have to differentiate this 6x also with respect to x. So now this will become dy by dx is equal to minus 3 e raised to the power 6x sin 3x plus 6 e raised to the power 6x cos 3x. This is our first order derivative. ये जो हमने निकाला ये हमारा first order derivative है, तो अब हमको तो second order derivative तक जाना है. So here again we have to differentiate. On again differentiating with respect to x, मीन्स सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव क्या होता है, जो एक बार डिफरेंशिएट करके आया है रिजल्ट, उस रिजल्ट को एक बार फिर से डिफरेंशिएट करना, दैट इज कॉल्ड सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव. और अगर थर्ड ऑर्डर डेरिवेटिव होगा तो उसमें क्या करते हैं, जो दो बार डिफरेंशिएशन करने के बाद आएगा उसको एक बार और डिफरेंशिएट करेंगे अगर एक्स के रिस्पेक्ट में, देन इट विल बी नोन एज थर्ड ऑर्डर डेरिवेटिव. तो अभी हमको केवल सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव निकालना है, तो इसको हमको फिर से डिफरेंशिएट करना पड़ेगा. फॉर दिस व्हाट वी हैव टू डू, वी हैव टू असाइन इट डी स्क्वायर वाई बाई डी एक्स स्क्वायर. जो सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव होता है वो क्या होता है, डी स्क्वायर वाई बाई डी एक्स स्क्वायर होता है. मतलब डी बाई डी एक्स ऑफ क्या होता है, डी वाई बाई डी एक्स होता है. मतलब हमको किसका डिफरेंशिएशन करना होता है, डी वाई बाई डी एक्स का डिफरेंशिएशन करना होता है एक्स के रिस्पेक्ट में. तो डी स्क्वायर वाई बाई डी एक्स स्क्वायर को कैसे लिखते हैं, डी बाई डी एक्स ऑफ डी वाई बाई डी एक्स. ये सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव है. अगर थर्ड ऑर्डर डेरिवेटिव होता है तो उसको कैसे लिखते हैं, डी क्यूब वाई अपॉन डी एक्स क्यूब लिखते हैं. हमको सेकेंड ऑर्डर ही निकालना है, तो हमको इसका डिफरेंशिएशन डी वाई बाई डी एक्स का एक्स के रिस्पेक्ट में यहां पर करना है. सो फॉर दिस डी स्क्वायर वाई बाई डी एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू डी बाई डी एक्स ऑफ
व्हाट फर्स्ट ऑफ ऑल हियर इट इज माइनस थ्री विच इज टेकन आउट डी बाई डी एक्स ऑफ ई रेज टू द पावर सिक्स एक्स इंटू कॉस थ्री एक्स ई रेज टू द पावर सिक्स एक्स सॉरी इंटू साइन थ्री एक्स एंड आफ्टर दैट व्हाट इज गिवन देयर सिक्स इज टेकन आउट फ्रॉम द डेरिवेटिव बिकॉज इट इज कॉन्स्टेंट एंड देन डी बाई डी एक्स ऑफ व्हाट ई रेज टू द पावर सिक्स एक्स कॉस थ्री एक्स ई रेज टू द पावर सिक्स एक्स कॉस थ्री एक्स नाउ हियर आई एम एक्सप्लेनिंग वन इंपॉर्टेंट थिंग प्लीज फोकस दैट e raised to the power 6x cos 3x इसका डिफरेंशिएशन हम ऑलरेडी कर चुके हैं यह हमारा आंसर आया था तो इस आंसर को हम इसकी जगह पर लिख सकते हैं डायरेक्ट और यहां पर प्रोडक्ट लगाएंगे तो यह हमारा फर्स्ट फंक्शन हुआ और यह हमारा सेकेंड फंक्शन हुआ ओके तो यहां पर हम फिर प्रोडक्ट लगाएंगे इस वाले पार्ट में और उसको सॉल्व करेंगे लेकिन ये वाला पार्ट हमको फिर से सॉल्व करने की जरूरत क्यों नहीं है क्योंकि e raised to the power 6x cos 3x को तो हम डिफरेंशिएट कर चुके थे सो दिस रिजल्ट वी मे राइट डायरेक्टली देयर इन प्लेस ऑफ दिस पार्ट सो डी स्क्वायर वाई बाई डी एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू माइनस थ्री एंड देन फर्स्ट फंक्शन इंटू डिफरेंशिएशन ऑफ सेकेंड दैट इज साइन 3x विद रिस्पेक्ट टू x प्लस सेकेंड फंक्शन means sin 3x differentiation of first means d by dx of e raised to the power 6x then bracket closed plus 6 is there 6 hai wahan par ab main isko likh dun kyunki ye isko differentiate karne ke baad aaya tha to 6 ke sath bracket mein ye pura likhunga so it will be written the positive term will be written in front so I am writing 6 e raised to the power 6x cos 3x minus 3 e raised to the power 6x sin 3x e raised to the power 6x sin 3x and then bracket closed so d square y by dx square is equal to minus 3 and in bracket e raised to the power 6x and after that differentiation of sin 3x is cos 3x of course so it is cos 3x and then d by dx of what 3x again 3x ka fir se differentiation karenge hum plus e raised to the power 6x ka differentiation e raised to the power 6x as it is but 6x ka bhi yahan par differentiation karna padega to wo hum likhte hain baad mein pehle sin 3x likhenge aur d by dx of 6x likhenge Now, this will be multiplied inside 6, 6 are 36, e raised to the power 6x, cos 3x, yes 6, 6 are 36 ho gaya, now 6, 3 is 18, so minus 18, e raised to the power 6x, aur saath mein sin 3x, now we have to multiply this again, so here it is d square y by dx square, is equal to what minus 3 and differentiation of 3x is 3 so it will be minus 9 got it 3x differentiation is 3 so 3 into minus 3 is minus 9 e raised to the power 6x cos 3x after that what is there minus 3 and differentiation of 6x is 6 So 6 into minus 3 is minus 18. Differentiation of 6x is 6. So that 6 is multiplied by minus 3. So it will be minus 18. E raised to the power 6x. And after that sin 3x. Plus 36. E raised to the power 6x. Cos 3x. And the last term that is minus 18 e raised to the power 6x sin 3x now what will be the final answer after doing solution of this what we will get it is minus 9 6 e minus 9 e raised to the power 6x cos 3x plus 36 e raised to the power 6x cos 3x so 36 minus 9 is how much 27 so we may write 27 e raised to the power 6x cos 3x
सो डी स्क्वायर वाई बाय डी एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू 27 ई रेज टू द पावर 6x कॉस 3x एंड आफ्टर दैट माइनस 18 ई रेज टू द पावर 6x साइन 3x एंड माइनस 18 ई रेज टू द पावर 6x साइन 3x. सो माइनस 18 एंड माइनस 18 दैट इज माइनस 36 ई रेज टू द पावर 6x साइन 3x. वॉट वी कैन टेक कॉमन फ्रॉम हियर, वी कैन टेक 9 कॉमन फ्रॉम हियर बिकॉज इन टेबल ऑफ 9 27 विल ऑल्सो बी देयर एंड 36 विल ऑल्सो बी देयर. सो आफ्टर टेकिंग 9 एंड ई रेज टू द पावर 6x कॉमन द फाइनल रिजल्ट आई एम राइटिंग हियर. What will be our final result? Our final result will be d square y by dx square is equal to 9 e raised to the power 6x is taken common and after that in bracket what is remaining? 9 3s are 27. So 3 cos 3x minus 9 4s are 36. 4 sin 3x. This is our answer. What is our final answer? 9 e raised to the power 6x and in bracket 3 cos 3x minus 4 sin 3x. This is the answer. Now see question 8. It is tan inverse x. Let y is equal to tan inverse x. Here also we have to find the second order derivative of tan inverse x. So first of all, on differentiating with respect to x, what it will become? dy by dx is equal to d by dx of tan inverse x. Differentiation of tan inverse x is 1 upon 1 plus x square. That you know very well. Tan inverse x ka differentiation kya hota hai? 1 upon 1 plus x square. X ke respect mein jab isko differentiate karte hain. To dy by dx ki value to aapko simply 1 upon 1 plus x square easy going mil gayi. Ab isko aap ek small part you have to find here in terms of numerator only. If you are writing, then it will be 1 plus x square raised to the power minus 1. Aap isko ho sake to is form mein likh dijiye pehle. After that, what we have to do on again differentiating with respect to x, because we have to find the second order derivative. Humko second order derivative nikalna hai, to matlab humko ek bar aur differentiate karna padega isko. So for this, on differentiating with respect to x, Again, d square y by dx square is equal to d by dx of dy by dx. मतलब हमको किसको differentiate करना है? dy by dx को एक बार फिर से x के respect में differentiate करना है. तो हम इसको क्या लिख सकते हैं? d square y by dx square is equal to d by dx of 1 plus x square raised to the power minus 1. 1 plus x square की power minus 1 है. अब अगर मैं आपको यहां पर बोलूं कि ये u raised to the power या t raised to the power minus 1 है, तो t raised to the power minus 1 का differentiation क्या होता है? d square y by dx square is equal to t raised to the power minus 1 का square differentiation होता है minus 1 t raised to the power minus 2. ऐसा होता है. minus 1 क्योंकि इसका फॉर्मूला क्या था? x रेज टू द पावर n का डिफरेंशिएशन क्या था? n x रेज टू द पावर n माइनस 1 मींस -1 -1 दैट इज इक्वल टू -2. यहां n की जगह पर हमारे पास माइनस 1 है, तो माइनस 1 से फिर एक और 1 सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा हमको फॉर्मूले के अकॉर्डिंगली. तो इसलिए -1 प्लस एक्स स्क्वायर की पावर -1 -1 कितना हो जाएगा? -2 हो जाएगा. देन वी हैव टू डिफरेंशिएट अगेन 1 प्लस एक्स स्क्वायर. अब हमको 1 प्लस एक्स स्क्वायर को फिर से डिफरेंशिएट करना है. क्यों? क्योंकि ये तो t कंसीडर करके चले थे हम, तो अब हमको dt by dx भी तो लिखना पड़ेगा. तो इसलिए 1 प्लस एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन x के रिस्पेक्ट में फिर से किया. सो नाउ दिस विल बिकम d स्क्वायर y by dx स्क्वायर इज इक्वल टू -1 upon 1 plus x square whole square. ये कितना हुआ? ये जो -2 है, ये माइनस यहाँ रहने दीजिए. -2 जो है वो डिनोमिनेटर में जाएगा, तो प्लस का 2 हो जाएगा, तो 1 प्लस एक्स स्क्वायर की पावर 2 हो गई यहाँ डिनोमिनेटर में. ऊपर -2 थी,
जब इसको डिनोमिनेटर में शिफ्ट कर दिया तो प्लस की टू हो गई ये पावर, और इन टू यहाँ डिफ्रेंशिएशन करा वन का तो जीरो हो गया, और एक्स स्क्वायर का किया तो टू एक्स हो गया, मीन्स टू एक्स का वन में इन टू हुआ। तो फाइनल आंसर मीन्स सेकेंड ऑर्डर डेरीवेटिव जो है टेन इनवर्स एक्स का, वो कितना आया माइनस टू एक्स के अपॉन में वन प्लस एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर। दिस इज ओनली अवर आंसर फॉर क्वेश्चन नंबर 8। नाउ सी द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9, इट इज लॉग लॉग एक्स। सो फर्स्ट ऑफ ऑल इन सॉल्यूशन लेट वाई इज इक्वल टू लॉग लॉग एक्स। हमने क्या कंसिडर किया, वाई को लॉग लॉग एक्स कंसिडर किया, एंड आफ्टर दैट ऑन डिफ्रेंशिएटिंग विद रिस्पेक्ट टू एक्स, जब हम इसको एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करते हैं देन इट विल बी डी वाई बाई डी एक्स इज इक्वल टू लॉग, अगर मैं इसको केवल टी मानूं तो लॉग टी का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है टी के रिस्पेक्ट में, वन अपॉन टी होता है। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, वन अपॉन लॉग एक्स लिख सकते हैं, क्योंकि टी की जगह पर हमारे पास क्या है लॉग एक्स है। तो अब हमको डी टी बाई डी एक्स भी लिखना पड़ेगा, तो टी की वैल्यू क्या रखी हमने लॉग एक्स रखी थी, तो लॉग एक्स का डिफ्रेंशिएशन भी हमको करना पड़ेगा, दैट इज डी बाई डी एक्स ऑफ लॉग एक्स। तो इसका मतलब क्या हुआ, हमको डी बाई डी एक्स ऑफ लॉग एक्स लिखना पड़ेगा। सो डिफ्रेंशिएशन ऑफ लॉग एक्स विद रिस्पेक्ट टू एक्स यू नो वेरी वेल इट इज वन अपॉन एक्स, सो डी वाई बाई डी एक्स इज इक्वल टू वॉट वन अपॉन एक्स लॉग एक्स, ये हो गया वन अपॉन एक्स लॉग एक्स। अब ये जो एक्स लॉग एक्स है इसको हम न्यूमरेटर में अगर ले आते हैं देन दिस विल बिकम एक्स लॉग एक्स रेज टू द पावर माइनस वन, जैसा कि हमने पिछले क्वेश्चन में भी किया था, वहां पर हमने वन प्लस एक्स स्क्वायर को ऊपर ला करके वन प्लस एक्स स्क्वायर की पावर माइनस वन लिखा था, यहां पर हमने एक्स लॉग एक्स को ऊपर ला करके एक्स लॉग एक्स की पावर माइनस वन लिखी, क्योंकि यहां पर इसकी पावर वन है नीचे, देन इन न्यूमरेटर इट विल बी माइनस वन। नाउ वी कैन डिफ्रेंशिएट इट अगेन फॉर फाइंडिंग आउट द सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव। अब हमको सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव निकालने के लिए इसको फिर से डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, सो ऑन डिफ्रेंशिएटिंग विद रिस्पेक्ट टू एक्स अगेन, ऑन डिफ्रेंशिएटिंग विद रिस्पेक्ट टू एक्स अगेन, जब हम इसको एक्स के रिस्पेक्ट में फिर से डिफ्रेंशिएट करेंगे देन दिस विल बी इक्वल टू डी स्क्वायर वाई बाई डी एक्स स्क्वायर। तो ये डी स्क्वायर वाई बाई डी एक्स स्क्वायर जो होता है वो किसके बराबर होता है, डी बाई डी एक्स ऑफ डी वाई बाई डी एक्स होता है। तो जब डी बाई डी एक्स ऑफ डी वाई बाई डी एक्स होता है मीन्स वी कैन पुट द वैल्यू ऑफ डी वाई बाई डी एक्स देयर, यहाँ डी वाई बाई डी एक्स की वैल्यू रख देंगे हम, तो ये हो जाएगा डी स्क्वायर वाई बाई डी एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू डी बाई डी एक्स ऑफ एक्स लॉग एक्स रेज टू द पावर माइनस वन, इसका डिफ्रेंशिएशन करना हमको। तो जब इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे, अब मान लीजिए मैंने इसको टी रखा, तो टी की पावर माइनस वन का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, सो डी स्क्वायर वाई बाई डी एक्स स्क्वायर, टी की पावर माइनस वन का डिफ्रेंशिएशन टी के रिस्पेक्ट में अगर हम करते हैं तो माइनस वन टी की पावर क्या हो जाएगा माइनस टू, तो टी की जगह पर हमारे पास क्या है एक्स लॉग एक्स है, तो x log x की पावर माइनस टू हो जाएगी, क्योंकि ये माइनस वन तो हमने नीचे लिख दिया फॉर्मूले के अकॉर्डिंगली, आफ्टर दैट x log x रेज टू द पावर माइनस वन मीन्स माइनस टू, एंड d बाई डी एक्स ऑफ वॉट, अब हमको इसको अगर t रखा था तो dt बाई डी एक्स भी निकालना पड़ता है, तो dt बाई डी एक्स मीन्स d बाई डी एक्स ऑफ x log x, तो हम x log x का भी डिफ्रेंशिएशन निकालेंगे। यहां हमको प्रोडक्ट लगाना पड़ेगा बिकॉज इट इज फर्स्ट फंक्शन एंड दिस वन इज सेकेंड फंक्शन, ये दो अलग अलग फंक्शन है, दोनों एक्स के फंक्शन है, एक अल्जेब्रिक फंक्शन है दूसरा लॉगरिथमिक फंक्शन है, तो इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे हम एक्स के रिस्पेक्ट में। सो फॉर दिस डी स्क्वायर वाई बाई डी एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू माइनस वन अपॉन एक्स लॉग एक्स होल स्क्वायर, एक्स लॉग एक्स होल स्क्वायर, एंड आफ्टर दैट फर्स्ट फंक्शन इंटू डिफ्रेंशिएशन ऑफ सेकेंड प्लस सेकेंड फंक्शन इंटू डिफ्रेंशिएशन ऑफ फर्स्ट दैट इज एक्स। सो नाउ व्हाट विल हैपन, डी स्क्वायर वाई बाय डी एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू माइनस वन अपॉन एक्स लॉग एक्स होल स्क्वायर, एंड आफ्टर दिस एक्स इंटू वन अपॉन एक्स, क्योंकि log x का डिफ्रेंशिएशन 1 अपॉन x होता है, तो ये x से x कैंसिल हो जाएगा, प्लस वी कैन राइट हियर log x इंटू 1, क्योंकि
डी बाई डी एक्स ऑफ एक्स क्या होता है, वन होता है। तो अब ये क्या हो गया, डी स्क्वायर वाई बाय डी एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू माइनस एंड इन ब्रैकेट वन प्लस लॉग एक्स, न्यूमरेटर में है ये वन प्लस लॉग एक्स, ये वन और लॉग एक्स का वन में इंटू करा तो लॉग एक्स आया, और अपॉन में एक्स लॉग एक्स का होल स्क्वायर। सो दिस इज अवर आंसर। सो क्वेश्चन नाइन्थ इज नाउ ओवर। नाउ सी क्वेश्चन टेंथ, इट इज साइन ऑफ लॉग एक्स मीन साइन लॉग एक्स। सो इन सॉल्यूशन लेट y इज इक्वल टू साइन ऑफ लॉग एक्स और साइन लॉग एक्स वी कैन से। सो हियर ऑल्सो वी हैव टू फाइंड द सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव। सो ऑन डिफरेंशिएटिंग विद रिस्पेक्ट टू x, डी वाई बाई डी एक्स इज इक्वल टू डिफ्रेंसिएशन ऑफ साइन, सपोज आई एम राइटिंग इट t, तो डिफ्रेंसिएशन ऑफ साइन t इज cos t विद रिस्पेक्ट टू t। सो वी कैन राइट cos t, बट इन प्लेस ऑफ t वॉट इट इज log x, सो वी मे राइट cos log x। नाउ वॉट वी हैव टू डू, वी हैव टू डिफ्रेंशिएट t ऑल्सो विद रिस्पेक्ट टू x, मीन्स इट इज dt बाई डी एक्स मीन्स वॉट d बाई डी एक्स ऑफ log x। अब हमको log x को भी डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। So now what it will become? It will become dy by dx is equal to cos log x upon x. This is our first derivative. Now on again differentiating with respect to x, जब हम इसको x के रिस्पेक्ट में फिर से डिफरेंशिएट करेंगे, देन इट विल बी डी स्क्वायर वाई बाई डी एक्स स्क्वायर सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव। इट इज इक्वल टू डी बाई डी एक्स ऑफ वॉट, डी वाई बाई डी एक्स, डी बाई डी एक्स ऑफ डी वाई बाई डी एक्स, दैट इज इक्वल टू डी बाई डी एक्स ऑफ वैल्यू ऑफ डी वाई बाई डी एक्स इज वॉट, कॉस लॉग एक्स अपॉन एक्स। सो इट इज न्यूमरेटर एंड दिस वन इज डिनोमिनेटर, सो ही वी हैव टू सब्स्टिट्यूट हियर एफ वन एक्स सपोज and this one is f2x, then what will it become? By applying the dividend formula we can say, or formula for division, that is d by dx of f1x upon f2x is equal to denominator into d by dx of numerator माइनस न्यूमरेटर इंटू डी बाई डी एक्स ऑफ डिनोमिनेटर, डी बाई डी एक्स ऑफ डिनोमिनेटर अपॉन डिनोमिनेटर स्क्वायर, सो एफ टू एक्स होल स्क्वायर। दिस फॉर्मूला विल बी एप्लीकेबल हियर। ये हमने फॉर्मूला लगाया, डिनोमिनेटर इंटू डी बाई डी एक्स ऑफ न्यूमरेटर माइनस न्यूमरेटर इंटू डी बाई डी एक्स ऑफ डिनोमिनेटर अपॉन डिनोमिनेटर स्क्वायर, सो वॉट इट विल बिकम। Now, this is the applied formula. This is the applied formula. D square y by dx square is equal to, what is denominator? Denominator is x. So, x into d by dx of cos log x and then minus denominator, numerator. What is numerator? Numerator is cos log x into d by dx of denominator. Denominator is x upon denominator square means square of x. See, denominator into d by dx of numerator minus numerator into d by dx of denominator upon denominator square means x square. So d square y by dx square is equal to differentiation of cos t, suppose I am writing it t, differentiation of cos t will be minus sin t, so it will be minus sin will there and x sin log x, because x is already there. So x sin log x. Now we have to differentiate this log x also.
क्योंकि ये हमने t सब्स्टिट्यूट किया था, तो t का भी डिफरेंशिएशन करने के लिए हमको dt by dx लिखना होगा. सो d by dx ऑफ log x ऑल्सो वी हैव टू राइट. सो d by dx ऑफ log x माइनस डिफरेंशिएशन ऑफ x विद रिस्पेक्ट टू x इज वन ओनली, सो वी मे राइट cos log x एज इट इज. सो cos log x विल बी रिटन एज इट इज अपॉन डिनोमिनेटर स्क्वायर मीन्स स्क्वायर ऑफ x. सो d स्क्वायर y by dx square here it will become minus sine will be common x sine x sine log x into 1 upon x. इस पूरे के साथ into में क्या है 1 upon x है क्योंकि log x का differentiation 1 upon x होता है. इस x से इस x को cancel कर सकते हैं minus cos of log x means cos log x we can say. And then this bracket is closed, but minus sign is taken common. That's why it will become plus. And in denominator, what is there? X square. So here it is x square. What is our final answer? D square y by dx square is equal to minus sign is taken common in bracket sine log x plus cos log x. Upon x square. This is only our answer for question number 10th. And thanks a lot for watching our channel Sandipani Higher Secondary School Rajoda. Please do study, like our channel, subscribe it and share it as much as possible.